अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ सिंधी बिरयानी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत मज़े की बनी थी, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके लिए आपको आधा कप तेल चाहिए और इसमें आपने 3 प्याज जो है ना वो स्लाइस करके फ्राई कर लेने, ब्राउन कलर के। जब तक प्याज फ्राई हो रहा है तो हम साथ दूसरा काम कर लेते हैं। मैंने आधा कप दही लिया है, इसमें 1.5 टीस्पून सॉल्ट, 1 टेबलस्पून कोरिएंडर पाउडर, 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर और हाफ़ टी स्पून ब्लैक पेपर, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून क्यूमिन पाउडर और 1/4 टीस्पून मैंने इसमें हल्दी ऐड किया। और इस सबको मिक्स करके तो आप साइड में रख लें, इसे हम बाद में बिरयानी में ऐड करेंगे। प्याज जब ब्राउन हो गया तो मैंने इसमें से थोड़ा सा निकाल के पहले बाहर रख लिया और फिर हम इस पर एक पूरा चिकन ऐड करें। चिकन को उतना फ्राई करेंगे कि इसका कलर चेंज हो जाए। फिर इसमें 1 चम्मच जो साबुत गरम मसाला है वो ऐड करेंगे और 1 छोटा चम्मच ज़ीरा और 2 से 3 ये जो तेज़ पत्ते होते हैं वो। और फिर हम इसे थोड़ी देर फ्राई करके फिर इसमें मैंने 2 से 3 चम्मच के बराबर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया। फिर इसमें जो हमने दही में सारे मसाले मिक्स करके रखे थे वो डालेंगे और उसको 2-3 मिनट के लिए अच्छे से फ्राई करेंगे। फिर आप जो है ना 1 कप पानी डालकर इसको कवर करके चिकन को जो है ना पकने के लिए रख दें।
फिर इसमें मैंने 8 से 10 जो सूखे आलू बुखारे भी डाले हैं। चिकन जब पक गया था फिर मैंने इसमें 3 टमाटर काट के डाले हैं, 2 हरी मिर्ची डाली हैं और टमाटरों का आपने बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। फिर इसके बाद आप इसमें जो है ना 3 आलू काट के डाल दें और बस उनके पकने तक इसको कवर करके रख दें। चिकन जब तैयार हो गया तो जो मैंने प्याज फ्राई करके निकाला था वो इसमें ऐड करके आप इसको मिक्स कर दें तो आपका सिंधी बिरयानी मसाला तैयार है। अभी चावल उबालने के लिए मैंने 2 लीटर पानी लिया है। इसमें 3 चम्मच मैंने नमक डाला है और साथ में ये बादियानी खताई के फूल, थोड़े से लौंग और 1 चम्मच के करीब मैंने देसी घी डाला है। आप चाहें तो ऑयल भी डाल सकते हैं और आधा नींबू का रस मैंने ऐड किया है। और जब पानी पकने लग जाए तो 3 कप आपने इसमें ऑलरेडी भिगोए हुए चावल जो थे ना वो डालकर तो आपने इन्हें बॉईल कर लेना। चावल उबल जाने के बाद आप अपनी बिरयानी पर लेयर लगा लें। सबसे नीचे चावल और ऊपर आप चिकन का मसाला और फिर उसके ऊपर फिर से राइस केक लें। सबसे ऊपर फिर आप थोड़ा सा येलो फूड कलर डाल लें और धनिया डाल लें। आपके पास पुदीना हो तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। फिर आप इसको कवर करके 10 से 15 मिनट के लिए दम पर रख दें और आपकी बिरयानी तैयार हो जाएगी। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे भी अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।